الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومعاله. محترم بزرگو دوستو، ماہ ایام گزرتے ہیں، دن تیزی سے گزرتے ہیں، انسان کو احساس بھی نہیں ہوتا کہ ہمارے آخرت کا سفر قریب آ رہا ہے، ہم آخرت کے قریب ہو رہے ہیں. جتنے لمحات انسان کے گزرتے ہیں وہ تو چلے گئے، اب جتنے باقی ہیں وہ اللہ سے قربت کے دن ہیں. اپنی زندگی کے جتنے اوقات گزرتے ہیں آدمی دیکھے ایام کے گزرنے پر خوشی بھی مناتا ہے، خوشی بھی محسوس کرتا ہے کہ ایک سال بیت گیا. اور اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیر کے دن روزہ رکھتے تھے. آپ سے پوچھا گیا آپ پیر کے دن روزہ کیوں رکھ رہے ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ میری پیدائش کا دن ہے. تو ان کا حال یہ تھا کہ عبادات اور طاعات سے ان کے لمحات بھرے ہوئے تھے. وہ سمجھتے تھے کہ دن کا ایک سال بیت گیا تو سمجھیے آخرت سے ہم قریب ہو رہے ہیں. کہتے ہیں الموت تحفۃ المؤمن، موت مومن کے لیے تحفہ ہے. یہ اقوال ہیں، الموت جسر یوسر الحبیب الی الحبیب، موت ایک پل ہے جو ایک دوست کو دوسرے دوست سے ملاتا ہے. تو سمجھے سال کا ایک مہینہ بیت گیا تو سمجھے ہم آخرت سے ہم اور قریب ہو رہے ہیں، اللہ کے دیدار کے اور ہم قریب ہو رہے ہیں، جنت کے ہم اور قریب ہو رہے ہیں. اپنے اچھے اور اچھے جو ہم نے اعمال کیے، برے جو اعمال کیے، اس کا نتیجہ ہم جلد بھگتنے والے ہیں. تو آدمی کو تیاری کرنی چاہیے، جتنی عمر کے لمحات آپ مغرب کا حال یہ ہے، وہاں خوشیاں منایا جاتا ہے، رنگ رلیاں منائی جاتی ہیں، رقص و سرود منایا جاتا ہے. ان کے تصور آخرت کا نہیں، وہ سمجھتے جو کچھ ہے آج ہے کل کچھ نہیں ہے. جتنے لمحات ہیں میرے پاس اس سے موج مستی کیجیے، کل جیوں یا نہ جیوں، کل صحت رہے یا نہ رہے، یہ ان کا تصور ہے. ہمارا تصور، اسلامی تصور یہ ہے کہ آدمی ایک سال بیت گیا تو اللہ تعالیٰ سے اور وہ قربت اور وہ قریب ہو رہا ہے، اس کو اور آخرت کی تیاری کرنی چاہیے. ہمیں بحثیت فرد بھی اپنا جائزہ لینا چاہیے، بحثیت قوم بھی ہمارا اپنا جائزہ لینا چاہیے. ہم بحثیت قوم کہاں کھڑے ہیں، بحثیت فرد ہم کہاں کھڑے ہیں، ان دونوں کا ہمیں جائزہ لینا چاہیے. میرے عزیز اور دوستوں، اور کی اجتماعی حالت مسلمانوں کی کیا ہے آپ دیکھتے ہیں، مسلمانوں کا حال کیا ہے، کس اندوناک حالات سے مسلمان گزر رہے ہیں، اجتماعی طور پر کس درجہ کھوکھلے ہیں، اس اجتماعی طور پر مسلمان کس درجہ کمزور ہیں آپ دیکھیے. اب آج آپ اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہوں گے کہ مسلمانوں کی اپنی حالات کیا ہے، اجتماعی حالات کیا ہیں، کن لمحات سے گزر رہے ہیں. آپ غور کیجیے، واقعہ ابھی آج کل جو چل رہا ہے، فلسطین لہو لہان ہے، اجتماعی طور پر نسل کشی ہو رہی ہے، اجتماعی طور پر گویا یعنی پوری فلسطینیوں کو، غزہ والوں کو ختم کرنا ان کا مقصد ہے، اجتماعی نسل کشی ہے. اور حال حال دیکھیے، حالانکہ فرمایا گیا المسلمون تتکافؤ دماؤہم، المسلمون مسلمان کا خون یہ کہ تتکافؤ دماؤہم یسعی لذمتہم ادناہم وهم يدن على من سواهم. اس کے برخلاف آپ دیکھیے، آپ 58 مسلم ممالک ہیں اور غزہ لہو لہان ہو رہا ہے ہماری آنکھوں کے سامنے، اور جو ہمارے اندر وہ غیرت ہے مر گئی، بیداری نہیں. آپ کو تعجب ہوگا، وہ لڑتے لڑتے مایوس نہیں ہوئے، ہم لوگ بائیکاٹ کرتے کرتے مایوس، بائیکاٹ بھی ہم سے نہیں ہو پاتا، وہ لڑتے بھی نہیں تھکے، ہم بائیکاٹ بھی اپنے اکثر لوگ کہا بھی ہے. غور کیجیے کتنے مسلم ممالک ہیں، اس اجتماعی نسل کشی کے خلاف کس نے آواز اٹھایا، کس نے آواز اٹھائی. اتنے 58 مسلم ممالک ہیں، جنوبی افریقہ، ساؤتھ افریقہ کتنی دوری پر ہے، 9,207 کلومیٹر پر دوری پر ہے. اسرائیل سے اس کی دوری کتنی ہے، 9,207 کلومیٹر دوری پر ہے. اور اس نے عالمی عدالت پر اس نے مقدمہ اٹھایا، آواز اٹھائی اور کہا ہم نہیں چھوڑیں گے.
पूरे वीडियो क्लिप से लेकर तमाम चीजें दलाइल के साथ वो पेश कर रहा है। एक मुस्लिम, एक गैर मुस्लिम मुल्क जनूबी अफ्रीका, इतनी दूरी पर रहने वाला, 9207 किलोमीटर की दूरी पर रहने वाला, आलमी अदालत के हिसाब कार्रवाई में आवाज उठा रहा है और लड़ रहा है। वो मुस्लिम मुल्क है जिसने उसकी जिसने उस पर लबैक कहा हो, ये हम हमारी चीज थी, मुस्लिम ममालिक को आवाज उठानी चाहिए थी, इसके बरखिलाफ वो आवाज उठा रहे हैं। जनूबी अफ्रीका के प्रोफेसर जान डोगाट की जेर क्यादत कानूनदारों का पैनल केस की क्यादत कर रहा है, जबकि इसराइली फरीक की नुमाइंदगी बरतानवी कानूनदार मेलकम शाउस ने की। आलमी ये आप मुसलमानों का हाल देखिए, हमने बहुत से लोगों से सुनते हुए देखा, कहते कि अरे वो हमको क्या पड़ी है, फलस्तीन से हमको क्या पड़ी है, मस्जिद अक्सा से हमारा क्या ताल्लुक, हम अपने हालात देखेंगे, अपने शहर के हालात क्या है वो देखेंगे, हमें उनसे क्या लेना देना, हमने ये कहते हुए सुना। गैर मुस्लिम ममालिक मगरब के मुतिंकर और वहां के इंसाफ पसंद लोग आवाज जमकर उठा रहे हैं, और मुसलमान कहा मुसलमानों को ये कहते हैं सुना, अपने हालात का जायजा ले, अपने शहर का इतने दूर लोग हमें क्या बसता, क्या सरों का। हालांकि हदीस कहती है मन लम यहतम बि उमूर المسلمین فليس منهم, मुसलमानों के हालात से जो शख्स वाकिफियत में रखे वो हमें से नहीं है। दुनिया में क्या चल रहा है, क्या हालात हो रहे हैं, मुसलमान किन झमेलों में है, किन मसाइब में है, इसकी अगर कोई फिक्र नहीं है तो समझिए अल्लाह के नबी कह रहे मन लम यहतम बि उमूर المسلمین فليس منهم। आज हमारा अपने मुस्लिम मालिक का हाल ये है, अपनों में को अपने ही मुस्लिम ममालिक को तोड़ने में लगे हुए हैं। अब देखिए अरब का हाल यह है, जो कभी कहता कि ईरान मजूसी है, और कभी हिजबुल्लाह को हिजबुल्लाह और हिजबुशान हिजबुशैतान, अपनों ही को तोड़ने में बढ़ोड़ने में दुश्मन को मजबूत करने में हम बहुत लगे हुए हैं। इत्तेहाद नाम की कोई चीज नहीं, और इतने भोले भाले हैं हम मुसलमान, इतने भोले भाले हैं हम मुसलमान। कहते हैं दो किस्म के दिमाग होते हैं, एक मछली का, एक होता है फिश मेमोरी और एक होती है एलिफेंट मेमोरी। फिश मेमोरी जो छोटी छोटी मछलियां जो होती हैं, फिश मेमोरी ये कहते हैं 3 सेकंड की, छोटी छोटी मछली मेमोरी होती है 3 सेकंड की होती है। मछली शिकार करने वाला हुक में चारा लगाकर डाल देता है, और मछली को मालूम होता है कि ये मुझे फंसाया जा रहा है, और वापस आती फिर वही चारा खाने लगती है। मुस्लिम उम्मत का हाल यही है, जिस तरह अभी मैंने कहा वो लड़ते लड़ते नहीं थके, हम एहतजाजात करते करते बायकॉट करते करते हम थक गए, वो लड़ते लड़ते नहीं थके, वो जल्द भुला देने वाले। अब भी हमारों का हाल ये है, देखिए चंद लम्हा चंद माह साल चंद माह गुजर जाए तो फिर दोस्ती के हाथ बढ़ाए जाते हैं, हम लोग का हाल ये है। इसके बरखिलाफ हाथी का दिमाग है, हाथी की जो मेमोरी होती है और इसके साथ साथ ऊंट की मेमोरी भी बड़ी तेज होती है, सालों तक याद रखता है, सालों सालों गुजर जाते हैं भूलता नहीं है सालों तक। अगर हाथी को उसके मालिक ने कभी मारा है पिटाई की है सब, तो उसको याद रखेगा, सालों बाद उसका इंतकाम ले लेगा। ऊंट का भी यही हाल है, तेज मेमोरी। और ये हदीस में फरमाया गया मोमिन एक सुराख से दो मरतबा ढसता नहीं है, एक सुराख से दो मरतबा मोमिन ढसता नहीं, चौकन्ना हो जाता है। ये हमारे दुश्मन है, कुरान ने हम फला फला को दुश्मन कहा है, ऐसे लोगों से एहतियात बरतनी चाहिए। ये चीजें जहन में बिठा दी जाती है मेरे अजीज और दोस्तों। मुसलमान ख्वाबों की दुनिया में जीता है, हमारा हाल क्या है, हम ख्वाबों की दुनिया में जीते हैं, करामात की दुनिया में जीते हैं, खुद करते नहीं हैं। कहते हैं फरिश्ते उतर जाएंगे काम हो जाएगा, फरिश्ते आसमान से उतरेंगे, हमारा कुछ कोई ताकत भी हमारी खर्च न हो, लेकिन आसमान से फरिश्ते उतरे और ख्वाबों पर ख्वाबों की दुनिया में अपना ख्वाब में हमने ये देखा, ये होते हुए देखा, खुद की तरफ से बेदारी, आगे बढ़ने की कोशिश, जस्तजू, ये हमारे अंदर इज्तिमाई तौर पर न होने की, ये हमारी हाल है। किताबुल्लाह को हमने छोड़ दिया, किताबुल्लाह को हमने छोड़ दिया, और किताबुल्लाह को हमने सिर्फ इसारे सवाब
सिर्फ इशारे सवाब के लिए रख दिया, सिर्फ इशारे सवाब, हुसूले सवाब और इशारे सवाब। किताबुल्लाह हमारे अंदर रूह पूरने के लिए आई थी, जिंदा इंसान बनाने के लिए आई थी, हमने इसे भी गौर करना, इसे हिदायत देना हमने छोड़ दिया। इकबाल ने सही कहा था, मुझे इश्क आप की अंधेर है, मुझे इश्क की आप अंधेर है, मुसलमान नहीं राग का ढेर है। किसी शायर ने कहा था, शोर आए हो गई दुनिया से मुसलमान नाबूद, शोर है हो गई दुनिया से मुसलमान नाबूद, मुसलमान दुनिया में है ही नहीं। हम ये कहते हैं थे भी कहीं मुसलमान मौजूद, हम ये कहते हैं कि थे भी कहीं मुसलमान मौजूद, वज़ में तुम हो नसारा तो तमद्दुन में हुनूद, ये मुसलमान है जिन्हें देख के शर्माए यहूद। आप देखिए मुसलमानों की जो हालात है, जो गज़ा को लहूलुहान होते हुए देखा जा रहा है, फिर भी मुसलमानों की रगे हमियत अभी भी नहीं पड़ती, अभी भी सोए हुए हैं। अभी भी कहा जाता है कि ये उनके बहुत से लोगों को कहते हैं सुना गया कि उनका जाती मसला है, हमारा अपना मसला नहीं, हम अपनी ताकत इसमें क्यों झोंके। मेरे अजीजों, बेदारी अहम के जरिए से, मुहिम के जरिए से होना चाहिए साल गुजरा, वरना हमारा ये हाल है। पुरानी यानी नया साल क्या है, नई बोतल है और वही पुरानी शराब। साल क्या है, नई बोतल पुरानी वही शराब, वही आदतें वही खसलतें वही हमारी जिंदगी उसी धड़ल्ले पर चल रही है, जिससे हमें विरोध करना चाहिए था और अपने अंदर इंकलाब और तब्दीली पैदा करनी चाहिए थी, वो हमारे अंदर है नहीं। एक दर बिल मुहिम अहम चीज से आगाज करना चाहिए। हुज़ैल बिन अय्यास बड़े जबरदस्त बुजुर्ग माने हुए बुजुर्ग, हुज़ैल बिन अय्यास अब्दुल्लाह के मुबारक खत लिखते हैं, उन्हें हरम में एक नमाज पढ़ने का सवाब, एक लाख रकात पढ़ने के बराबर, एक रकात का सवाब एक लाख के बराबर। लेकिन खत लिख रहे हैं कौन, अब्दुल्लाह मुबारक मैदान कारजार से खत लिख रहे हैं, क्या कह रहे हैं, या अब्दुल्लाह हरमैन लव अफसरतना लअलिमता अन्नका फिल इबादति तलहक, ऐ हरमैन के इबादत गुजार, ऐ हरमैन की इबादत करने वाले, अगर तू हमें देख लेता, हमारी हालत नजार देख लेता, तो तू जान लेता कि तू इबादत के साथ मजाक उड़ा रहा है। कितनी बड़ी बात कही, अन्नका फिल इबादति तलअबू, तू इबादत के साथ मजाक कर रहा है। फिर कह रहे हैं, मन कान युहस्सिबु खद्दहु बिदमूइही फनहूरना बिदमाइना ततहस्सबु, जब तू अपने गाल को खिजाब से, आंसुओं के खिजाब से जब तू अपने गाल को रंगीन कर रहा होता है, अपने गाल को आंसुओं के खिजाब से रंगीन कर रहा होता है, हमारी गर्दनें खून से लाल होती है, खून से हमारी गर्दनें लाल हो रही होती है। फिर कहते हैं अब्दुल्लाह मुबारक, रिहुल अबीर लकुम व नहनु अबीरुना रहतुस्सना फी कबल गुबार अत्यब, अरे खुशबू तुम्हारे लिए है, खुशबू तुम्हारे, हमारी खुशबू क्या है, तलवारों की झंकार और मैदान कारजार का गर्द गुबार, ये हमारी खुशबू है, तुम्हारी खुशबू ये है, ये तुम्हारी खुशबू है। देखा कि हुज़ैल बिन अय्यास भी कैसे आदमी, मैं और आप होता कह देते कि आया हमें समझाने, मैं भी बुजुर्ग हूँ, मेरे भी हवारीन हैं करोड़ों में हैं, ये हमें समझाने आया है। नहीं, अपने पीरों अपने मुरीदों से हवारियों से कहा, देखिए आज असल इबादत कोई कर रहा है तो हुज़ैल बिन अय्यास है, असल इबादत कर रहा यानी अब्दुल्लाह बिन मुबारक है जो मैदान कारजार में है। मेरे अजीज, आज हमारा हाथ देखिए, मुस्लिम उम्मा का हाथ देखिए, हम किस धड़ल्ले पर हैं। एक गैर मुस्लिम मुल्क आवाज उठा रहा है, बैंक की चोट पर लड़ रहा है और कह रहा है, जब उन्होंने कहा, जब इसराइल ने कहा 7 अक्टूबर पर हमला उन्होंने किया था, तो उन्होंने कहा आप 75 साल से उनको तंग कर रहे हैं, 75 साल से आपने उनकी नाक में दम कर रखा है, खून खराबा कर रहा है, 7 अक्टूबर अभी मजबूर होकर उन्होंने किया था, किसी मुस्लिम मुल्क ने साथ नहीं दिया, किसी मुस्लिम मुल्क ने आवाज उठाने की कोशिश नहीं की। मेरे अजीज, माजी के मुताले की जरूरत है। अब मगरिब कहा भी है, उनके पास माजी की कोई अहमियत नहीं, फ्यूचर की भी कोई अहमियत नहीं, हमारे यहाँ माजी की भी अहमियत है, फ्यूचर की भी अहमियत है, माजी से सबक लेना हमें कुरान सिखाता है। मगरिब का हाल क्या, वो कहता है पास क्या है, हिस्ट्री है, फ्यूचर मिस्ट्री है, प्रेजेंट गिफ्ट है, गिफ्ट कहा है हमारा, यानी हमारे यहाँ माजी का जायजा लिया जाता है,
माजी से सबक सीखा जाता है, माजी का मुताला किया जाता है, कहां का नुकसान हुआ, कहां का हम धोखा खा गए, कहीं हमारा जहन दिमाग मछली का दिमाग मछली की मेमोरी तो नहीं है, ये जायजा लेते तारीख में कहां कहां फंसे, कहां फंसाया गया, ये मुसलमानों का हाल होना चाहिए। उनके पास नहीं फ्यूचर के लिए कोई अहमियत नहीं, मौज मस्ती करना यही यही से फायदा उठाना है। मेरे अजीज ईशा नहीं बनने की जरूरत है, पॉजिटिव बनने की जरूरत है, पॉजिटिव बनने की जरूरत है, अल्लाह से मदद लेने की जरूरत है और आगे ही आगे बढ़ने की जरूरत है। जिस तरह भी मैंने कहा मुहिम अल्लाह की हराम करदा चीजों से आज हम हर हाल ये है, तहज्जुद में भी उठते हैं, तहज्जुद में भी उठते हैं, तहज्जुद में भी नमाज में भी पहले सब पर रहते हैं, लेकिन किसी का माल हड़प किया है, किसी की राय है, किसी की जायदाद दबाई है, किसी को धोखा दिया है, किसी को तकलीफ दी है, ये हमारी इबादतें, ये हमारी रोजे, ये हज कोई हैसियत नहीं। इत्तकिल महारिम, अल्लाह की हराम करदा चीजों से बच। अब भी हम देखते कितनी धोखाधड़ी हो रही मुसलमानों में, किस किस नाम से लूटा जा रहा है, कभी बैंक अकाउंट के नाम से, अलग अलग तरीके हराम के। और यही लोग हम देखते हैं तहज्जुद भी पढ़ने वालों को हमने देखा, और इस्तेमाल में भी आगे आगे रहने वाले लोगों को लूटा, लोगों को लोगों की हालत उन्होंने खराब कर दी, लोगों को कल्लाश बना दिया, फिर अपनी इबादत पर फख्र है। इत्तकिल महारिम, अल्लाह की हराम करदा चीजों से बच, सबसे बड़ा मुत्तकी बनेगा। सिर्फ फराइज अदा करने अल्लाह के हराम करना चीजों से बच जाए तो हमसे बड़ा इबादत गुजार कोई नहीं है। इस्तईन बिल्लाह वला तअजिस वला तक़ुल अन्नी फ़अलतु कदा व कदा लकुंतु कदा व कदा वलकिन कुल क़द्दरल्लाहु मा शाअ फ़अल। तकदीर का रोना रोने के बजाय आगे बढ़कर मेहनत करने की जरूरत है, तकदीर को दुआओं के जरिए से मेहनत के जरिए से बदलने की जरूरत है। शायर कहता है इज़ा कुंता ज़ा रायन फ़कुन ज़ा अज़ीमतिन फ़इन्न फ़साद अर-रायि अन्तदा। अज़्म वाला ये है कि आदमी आगे ही आगे बढ़ता जाता है, पीछे नहीं हटता, पीछे आगे ही आगे बढ़ता जाता है, पीछे हटने वाला ये क्या उसके राय के अंदर फसाद है। अल्लामा इब्ने क़य्यिम कहते हैं अन्नियत अस-सालिहा वल हिम्मत अल-आलिया इज़ा इज्तमअ बलग अल-अब्द ग़ायत अल-मुराद। बुलंद हिम्मती नेक नियती अगर ये दो चीजें जमा हो जाए तो मुसलमान अपने मंजिल मकसूद को हासिल कर ले। जिस तरह खशी की जाती दो दो दरख्तों को मिलाकर एक नया फल वजूद में आ जाता है, तो बुलंद हिम्मती और नेक नियती अगर इसकी कशीदाकारी हो जाए, कलमकारी हो जाए, तो इंसान कहां से कहां पहुंच जाए। मेरे अजीज अल्लाह की इबादत वहबुद रब्बका हत्ता यातिका यकीन, अल्लाह की इबादत यह कि अल्लाह की इबादत भी की जाए, अल्लाह तआला ने जिन चीजों से रोका है उससे भी आदमी बचे। वसाबिहुल मग़फिरति मिन रब्बिकुम व जन्नतिल अर्ज़ व समावाति वल अर्ज़ साबिहु इला मग़फिरति मिन रब्बिकुम। ये आगे बढ़ने का जमाना है, दौड़ में नेकी के दौड़ में भलाई के दौड़ में आगे बढ़ने का जमाना है, पीछे हटने का जमाना नहीं है। जितना आदमी आगे बढ़ेगा वहां पहुंच जाएगा, जितना पीछे रहेगा। हर मुसलमान की हालत क्या है, हर फील्ड में पीछे, हर फील्ड में पीछे, हर बिजली की तरह साम तड़प कर निकल गया, उठो अगर नहश नहीं होगा फिर कभी, दौड़ा दौड़ो जमाना चाल क़यामत के चल गया। एक तुम के जम गए हो जमादात की तरह, सब आगे बढ़ रहे हैं, एक तुम के जम गए हो जमादात की तरह, एक वो की गोया तीर कमान से निकल गया, वो आगे बढ़ रहे हैं। हम मुसलमान हर जगह पीछे पीछे, तालीम में, एजुकेशन में, और हम एक दूसरे को यानी आगे बढ़ने की दौड़ में आगे बढ़ने की बजाय खींचने की हम कोशिश करते हैं। मेरे अजीज साल बदल गया, हमारे अपने अंदर तब्दीली गुजरने करने की जरूरत है, वरना फिर वही पुरानी बोतल वही नई बोतल पुरानी शराब वाला मामला होगा। साल तो नया है लेकिन हमारे करतूत, हमारी कारिस्तानियां, हमारे आमाल वही है जो पहले थे, हमारे अंदर हमने तब्दील नहीं पैदा की। इन्नल्लाह ला युग़य्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युग़य्यिरु मा बिअन्फुसिहिम। कोई बात नहीं, नाम के सामने पे अल्लाह ताला मुझे या कोई बड़ा मामला की तौफीक दे। मा आखिर दुआ, अल्हम्दुलिल्लाह।